नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुष्का और आप देख रहे हैं खबर का असर। हल्द्वानी और उसके आसपास के इलाकों में पिछले 36 घंटे से लगातार हो रही मूसलाधार बारिश से आम जनजीवन पूरी तरह प्रभावित हुआ है। जहां एक और ग्रामीण इलाकों में धान की खड़ी फसल को भारी नुकसान पहुंचा है, तो वहीं शहरी इलाकों में जलभराव से नुकसान हो रहा है। पूरे जिले में 5 स्टेट हाईवे सहित 39 सड़कें पूरी तरह बंद हैं। इसके अलावा गोला, नदौर और कोसी नदी के जलस्तर में भारी बढ़ोतरी हुई है। गोला नदी से 45,000 क्यूसेक से अधिक पानी डिस्चार्ज किया गया है। इसके अलावा हल्द्वानी चोरगलिया मार्ग में शेर नाला भारी पानी आने से हो गया है। प्रशासन ने मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक सरकारी मशीनरी को अलर्ट कर रखा है। एसडीएम परितोष वर्मा का कहना है कि राजस्व विभाग की टीम सहित पूरा प्रशासन अलर्ट मोड पर है। जहां भी जल भराव हो रहा है वहां से लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने का काम किया जा रहा है। इसके अलावा नदी नालों के किनारे रह रहे लोगों से सुरक्षित स्थान पर शिफ्ट होने की भी अपील की जा रही है। कल से यहाँ पर निरंतर बारिश हो रही है और आज भी रेड अलर्ट है। और जैसा कि मौसम विभाग की चेतावनी है उसी के अनुसार यहाँ पर भारी बारिश भी हो रही है। और यहाँ पे रक्षिया नाला, कलसिया नाला और दूसरे नाले के किनारे रहने वाले लोग हैं उनको निरंतर सचेत भी किया जा रहा है। और रात्रि में भी इनसे अपील की गई थी कि सभी लोग सुरक्षित स्थान पर रहें। साथ ही अभी भी कहीं शेर नाला भी काफ़ी बंद है और ट्रैफिक बंद है। तो अभी भी अपील की जाती है कि अनावश्यक रूप से यात्रा ना करें और बहुत आवश्यक होकर भी यात्रा करें। सर ठीक है। देखिए, क्योंकि पहाड़ों पर भी निरंतर बारिश है तो अभी गोला का जो जलस्तर है वो 40,000 क्यूसेक से ऊपर पहुँच गया है। और लाल कुआं सर? लाल कुआं में जो 2 किलोमीटर वाला एरिया है उसमें कुछ परिवार के घरों में पानी भर गया था। तो उसमें लगभग 75 लोगों को जो हमारा कैंप है नगर निगम का परास है उसमें शिफ्ट किया।